ये इसकी खांसी बहुत ज़्यादा थी, ख़ासकर इसको एलर्जी इसकी डायग्नोज़ हुई थी और नवंबर में इसको एलर्जी से निमोनिया भी हो गया था इसी वजह से। पूरी रात ये खाँसती थी, इसको किसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता था। हमें पूरी पूरी रात जागना पड़ता था इसके साथ और ऐसी खाँसी थी जो किसी चीज़ से नहीं रुकती थी। तो एंटीबायोटिक पे ये आ गई थी और बहुत ज़्यादा इसको आईवीज़ भी लगी निमोनिया के दौरान और उसके बाद जो है उसके बाद भी इसकी चीज़ कंट्रोल नहीं हुई और इतनी ज़्यादा एंटीबायोटिक इसकी बढ़ गई थी कि हर 6-8 दिन बाद इसको डॉक्टर के पास लेके जाते थे और एक एंटीबायोटिक ख़त्म करते थे। फिर 5 दिन का 6 दिन का वक़्फ़ा फिर एंटीबायोटिक अच्छा, हर 5-6 दिन बाद जी, जी एंटीबायोटिक 5 उसको हर लगता है। 5-6 दिन